क्या आपने कभी ऐसे जानवर देखे हैं जो आपकी आंखों के सामने होते हुए भी नहीं दिखते? ये जानवर इतने चालाक हैं कि उन्हें ढूंढना नामुमकिन लगता है। कैटरपिलर, पेड़ों की पत्तियों पर बैठा ये कैटरपिलर अपने रंग के जरिए बैकग्राउंड में इस तरह से छुप जाता है कि अगर आप ध्यान से न देखें तो इसे पहचान ही नहीं पाएंगे। येलो बॉल पाइथन, इस सांप का शरीर पीले और काले निशानों से ढका होता है। अगर इसे केले के बीच रख दिया जाए तो आप इसे ढूंढते रह जाएंगे। इसे पहचानना किसी जासूस का काम है। लेप्टोस्फलस, ये मछली इतनी ट्रांसपेरेंट है कि आपको सिर्फ इसकी आंखें दिखेंगी, और तब भी जब ये पानी में हल्की सी लहर बनाकर तैरती है। आपको इनमें से कौन सा जानवर सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा, कमेंट में बताएं। और ऐसे और भी मजेदार जानवरों की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।